Hi, have you ever woken up in the morning with a mild dull pain in your jaw or a slight headache in the morning? Well, you could be grinding your teeth. आज हम बात करेंगे एक ऐसे बहुत कॉमन कंडीशन की जिसे हम नाइट ग्राइंडिंग या ब्रक्सिज्म कहते हैं. Now, what is night grinding or bruxism? Bruxism is nothing but involuntary grinding your teeth. अगर हम पेशेंट से ये पूछते हैं क्या आपको नाइट ग्राइंडिंग है, तो ऑब्वियस सी बात है पेशेंट कहेगा नहीं, बिकॉज दिस नाइट ग्राइंडिंग और एक्सेसिव ग्राइंडिंग ऑफ टीथ इज टेकिंग प्लेस अनवॉलंटरीली, अनकॉन्शियसली ड्यूरिंग योर डीप स्लीप.